this next session for Abba with love. This session is presented to you by Denik Bahaskar and features Shabana Azmi in conversation with Rakhshanda Jalil. Shabana Azmi is an internationally celebrated Indian film actress who believes that art should be used as an instrument for social change. She has won 5 national and 5 international awards for Best Actress and is also the recipient of the Padma Shri and the Padma Bhushan Awards. She was additionally awarded the Gandhi International Peace Prize in 2006. Rakhshanda Jalil is an award-winning translator, critic, and literary historian who has published over 20 books. She runs an organization devoted to the popularization of Hindi Urdu literature and culture. Please join me in welcoming to the stage Shabana Azmi and Rakhshanda Jalil. This session is presented by Denik Bahaskar. And actually, there's going to be a little special event included as at the beginning of the session. This occasion marks the 100th birthday celebration of Kefi Azmi, and we're going to launch a book today as a tribute to that occasion. This book is Kefiat, a translation of Kefi Azmi's verses on love and women. And as a special guest to launch the book this morning, we have a surprise appearance from Javed Akhtar. The verses are translated by Rakhshanda Jalil. Congratulations. Javed Akhtar, sir, could I invite you to the podium to say a few words? Hello, everybody. What do I say? Actually, sometimes, if you think about it, human brain is a very strange thing. It starts working before we are born. And it constantly works till our last breath. Even when we are sleeping, the brain is working. The only time it stops working is when you release a book that you have not read. So, I know one thing, that Kefi Sahab was a great poet. Another, Rakhshanda Jalil, is a writer par excellence. So I'm sure that she has given us another very interesting, engrossing book. And congratulations to her. And thank you very much. Achha, Javed Sahab, 1 minute. From the audience, aapke behalf pe main ye chahungi ke Javed Sahab ne Kefi Sahab pe jo nazm likhi hai wo suna dein. Kya kehte hain aap log? Shukriya. Dekhiye, kya hai ke main is baat ko manta hoon ke aam taur se राइटर्स और पोएट्स के कथनी और करनी में बड़ा फर्क होता है और होना भी चाहिए, इसलिए कि उनकी कथनी इतनी अच्छी होती है कि करनी इतनी अच्छी होना बहुत मुश्किल है भाई. लेकिन कैफी साहब एक ऐसे पोएट थे कि उन्होंने जो कुछ लिखा उनकी जिंदगी भी वही थी. अगर उन्होंने मजदूरों के बारे में लिखा तो अपने घर के आराम में बैठ के नहीं लिखा, बल्कि मजदूरों के बीच में लिखा, उनके साथ काम किया.
उनकी स्ट्राइक्स में हिस्सा लिया, उनके जुलूसों में हिस्सा लिया, उनके झोपड़ों में जाके सोए, अगर उन्होंने सेकुलरिज्म के बारे में लिखा तो सेकुलरिज्म उनके लिए कोई नारा नहीं था या कोई पॉलिटिकल स्टांस नहीं था या पॉलिसी नहीं थी, सेकुलरिज्म उनके जीने का ढंग था, यही उनका तरीका था जीने का। हमारी फिल्म इंडस्ट्री में जो दो चार बड़ी होलियाँ होती हैं उनमें से एक कैफी साहब के घर में होती थी और उनके बच्चे जो हैं उस ट्रेडिशन को आज भी जारी किए हुए हैं, वहीं होती है, दिवाली भी वैसे ही मनती है, क्रिसमस भी वैसे ही मनता है और ईद भी वैसे ही मनती है। अगर उन्हें विमेन एम्पावरमेंट के बारे में लिखा तो वो एक कोई सोशल स्टांस नहीं था कि अच्छी बात है विमेन एम्पावरमेंट के बारे में बात करना, बल्कि उनकी ज़िंदगी में जो औरतें थीं, चाहे वो उनकी पत्नी हो शौकत, उनकी बेटी हो शबाना, उनकी बहू हो तन्वी, ये एम्पावर्ड औरतें हैं। तो ऐसा नहीं था कि वो कह तो कुछ रहे हैं और ज़िंदगी कुछ और है, तो वो दोनों ही बातें उनमें थीं। एक तरफ बहुत रोमांटिक पोइट्री भी लिखी, दूसरी तरफ बहुत इनकलाबी पोइट्री भी लिखी, दोनों ही उनकी शख्सियत के हिस्से थे। तो ये पोएम मेरा एक बहुत ही मामूली सा ट्रिब्यूट है उन्हें। टाइटल है पोएम का, अजीब आदमी था वो। अजीब आदमी था वो, मोहब्बतों का गीत था, बगावतों का राग था, कभी वो सिर्फ फूल था, कभी वो सिर्फ आग था, अजीब आदमी था वो। वो मुफलिसों से कहता था कि दिन बदल भी सकते, वो जाबिरों से कहता था तुम्हारे सर पे सोने के जो ताज हैं कभी पिघल भी सकते हैं, वो बंदिशों से कहता था मैं तुमको तोड़ सकता हूँ, सहूलतों से कहता था मैं तुमको छोड़ सकता हूँ, हवाओं से वो कहता था मैं तुमको मोड़ सकता हूँ, वो ख्वाब से ये कहता था कि तुझको सच करूँगा मैं, वो आरज़ू से कहता था मैं तेरा हम सफ़र हूँ, तेरे साथ ही चलूँगा मैं, तू चाहे जितनी दूर भी बना ले अपनी मंजिलें कभी नहीं थकूँगा मैं, वो ज़िंदगी से कहता था कि तुझको मैं सजाऊंगा, तू मुझसे चांद मांग ले मैं चांद लेके आऊंगा, क्या बात, वाह। वो आदमी से कहता था कि आदमी से प्यार कर, उजल रही है ये जमीन कुछ इसका आप सिंगार कर, अजीब आदमी था वो। वो जिंदगी के सारे गम तमाम दुख हर एक सितम से कहता था मैं तुमसे जीत जाऊंगा, कि तुमको तो मिटा ही देगा एक रोज आदमी, भुला ही देगा ये जहां, मेरी अलग है दास्तां, वो आँखें जिनमें ख्वाब हैं, वो दिल हैं जिनमें धड़कने, वो बाजू जिनमें है सकत, वो होंठ जिन पे लफ्ज हैं, रहूँगा उनके दरमियाँ कि जब मैं बीत जाऊँगा, अजीब आदमी था। क्या बात, शुक्रिया, थैंक यू, थैंक यू वेरी मच। अब मैं इन दोनों को आपको सौंपता हूँ, आप जाने ये जाने। आपने शुरुआत आगाज इतना अच्छा कर दिया कि हमारे लिए तो बहुत आसान हो गया, क्योंकि आपने समा बांध दिया, थैंक यू वेरी मच, शुक्रिया। कभी कभी घर की मुर्गी दाल बराबर भी इस्तेमाल करना चाहिए जी। जावेद साहब, आपका यहाँ होना हमारे लिए बहुत लकी था, आपने किताब तो लॉन्च की ही, बट आपने हमें बहुत से एंट्री पॉइंट्स दे दिए आज के इस कॉन्वर्सेशन के लिए। अजीब आदमी था वो, स्ट्रेंज मैन, कैफी आजमी, born 14th January 1919 in a very small village, Mijwa in Uttar Pradesh, born to a family of zamindars, landlords, educated in a madarsa in Lucknow, instinctively, organically drawn to socialism, joins the Communist Party, begins to write extremely romantic but at the same time extremely revolutionary poetry from a very young age. At the age of 11, writes a ghazal which is sung by no less than Begum Akhtar, becomes a sensation all across the country, reaches Bombay already with a very substantial collection of poetry behind him, has established himself as a name to reckon with in the world of Urdu poetry, is a communist, lives in a commune, writes film lyrics for Hindi cinema, helps us blur the distinction between high poetry and lyrics for cinema, does all of that,
proves to be a remarkable father to a remarkable daughter and a remarkable son, an exemplary husband in many ways. I mean, we'll talk about his marriage with Shaukat at some point, which to my mind is a very aspirational model for women like me, for instance. Shabana, let me ask you, share with us your earliest memory of Kaifi Sahab. अच्छा पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी कि आप क्या चाहते हैं कि हम लोग हिंदी में बात करें या अंग्रेजी में कितने लोग चाहते हैं हिंदी में बात करें उफ़ो अच्छा आप हाथ रुके कितने लोग चाहते हैं कि अंग्रेजी में बात करें अच्छा तो मिलजुल के करते हैं ज़्यादातर हिंदुस्तानी में करते हैं और कुछ अंग्रेजी में भी करेंगे okay. अच्छी बात है मेरे लिए एग्जैक्टली कब मेरे अब्बा का जो वजूद है उसका एहसास मुझे हुआ ये मुझे नहीं मालूम है मुझे सिर्फ ये मालूम है कि हम लोग जो हैं मैं 9 बरस की उम्र तक एक कम्यून में रहती थी कम्युनिस्ट पार्टी का एक कम्यून था जिसके अंदर सब शायरों के पास सिर्फ एक 200 स्क्वायर फुट का कमरा था और 8 फैमिलीज रहती थी और एक ही बाथरूम और एक ही टॉयलेट शेयर करते थे जाहिर है कि पैसे किसी के पास भी नहीं थे जो भी पैसा वो कमाते थे वो कम्युनिस्ट पार्टी ले लेती थी और उनको सिर्फ 40 रुपए मिलते थे घर चलाने के लिए इसके बावजूद जो लोग वहाँ थे अली सरदार जाफरी मुनीश नारायण सक्सेना ये लोग बहुत ही ऊंची सोच के और बहुत शानदार राइटर्स थे मुझे जो याद है वो खुशी का एक माहौल उसमें जिसको हम कहते हैं हिंदुस्तानी गंगा जमनी तहजीब उसका एक बहुत गहरा एहसास हमारे यहाँ जो है होली दिवाली ईद क्रिसमस ये सब बहुत धूमधाम से मनाया जाता था किसी के पास भी पैसे नहीं थे लेकिन पैसे नहीं होना किसी के लिए कोई मसला नहीं था तो हम लोग एक तरह के कम्यून के बच्चे भी थे मम्मी अब्बा के तो बच्चे थे भी बाबा और मैं लेकिन हम सरदार जाफरी जिनको हम दोदा कहते थे और सुल्ताना जाफरी जिनको हम अम्मा कहते थे उनके भी बच्चे थे वो इसी तरह से बाबा और हम उनके उनके बच्चे भी थे उनके बच्चे पप्पू चुनम हमारे बच्चे थे तो इट वाज रियली लाइक अ कम्यून लिविंग लेकिन मुझे जो है शुरू में क्योंकि पैसे बिल्कुल भी नहीं थे तो एक म्यूनसिपल स्कूल उर्दू म्यूनसिपल स्कूल में भेज दिया गया था अब वहाँ जो है हर सब्जेक्ट में मुझे बड़ा बड़ा ज़ीरो मिलता था हर सब्जेक्ट में और मैं पैर रगड़ती थी और स्कूल नहीं जाना चाहती थी तो जब मुझे हर सब्जेक्ट में ज़ीरो मिला तो मेरी मम्मी ने ये कहा कि देखो ये बेवकूफ़ नहीं है ये प्रोटेस्ट कर रही है तो मेरे प्रोटेस्ट करने की आदत वहाँ से शुरू हुई और फिर उन्होंने मुझे अंग्रेज़ी स्कूल में डाला और फिर मेरी क्वीन मैरीज में मेरी भर्ती हुई ये जो किताब है हमारे सामने जिसका इस वक्त इजरा रिलीज़ हुआ है इसमें दो बहुत दिलचस्प एसेज़ हैं मेरे ट्रांसलेशंस तो हैं ही वो पढ़ना चाहें ज़रूर पढ़िए लेकिन दो एसेज़ ऐसे हैं जो मैं ज़रूर चाहूँगी कि आप लोग पढ़ें शुरू में एक शबाना की तरफ से ऐसे है टू अब्बा विद लव और आखिर में शौकत आज़मी उनकी तरफ से एक खाका है उनकी शादीशुदा ज़िंदगी का बहुत सी चीज़ों का शबाना मुख्तसरन बताइए बिकॉज इट्स अ चार्मिंग लव स्टोरी यू नो हाउ दे मीट एट अ मुशायरा मैं चाहूँगी कि आप वो किस्सा बताएं कि आपके पेरेंट्स पहली दफ़ा कहाँ और कैसे मिले और फिर थोड़ा सा बताइए कि वो शादी कैसी थी और क्यों कामयाब थी देखिए फरवरी 1947 में प्रोग्रेसिव राइटर्स की कॉन्फ्रेंस हो रही थी रात में और दिन में और रात को मुशायरा था तो मम्मी शौकत कैफी अपने भाई के साथ मुशायरा सुनने के लिए गईं और उन्होंने बहुत सोच समझ कर बहुत अच्छे खूबसूरत कपड़े पहने थे अपने ऊपर अपने हुस्न का उनको काफ़ी अंदाज़ भी था तो वो आके बैठ गई और उन्होंने शायरी सुनना शुरू की उस ज़माने में यही याद करना ज़रूरी है कि पोएट्स वर लाइक फिल्म स्टार्स टुडे दे वर एब्सोल्युटली रॉक स्टार्स दे वर रिवर्ड व्हेन दे केम ऑन स्टेज आई मीन पीपल वुड गो कम्प्लीटली मैड ही वाज आल्सो एन एक्स्ट्रॉर्डिनरली गुड लुकिंग मैन तो इन्होंने अपनी नज़में सुनाई उसमें इन्होंने अपनी नज़्म औरत सुनाई विच टुडे ऑफ कोर्स इज एन आइकॉनिक आपको अगर मैं रोकूं एक मिनट के लिए तो क्या औरत के कुछ बंद सुनाएंगी फिर हम ये कहानी मैंने कल सुनाए थे नहीं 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 ये औरत तो दोबारा और बार बार सुनने वाली चीज़ अच्छा, कुछ बंद सुनाइए ठीक है तो फिर आप उसका पढ़िए अंग्रेजी का हिस्सा आई थिंक आप उनको
अच्छा सुनाइए वो बहुत तो देखिए आज से 70 साल पहले उन्होंने लिखा था, उसके कुछ बंद सुनाती हूँ। उठ मेरी जान मेरे साथ ही चलना है तुझे, जिंदगी जहद में है सब्र का, जिंदगी जहद में है सब्र के काबू में नहीं, नब्ज़ हस्ती का लहू कांपते आंसू में नहीं, उड़ने खुलने में है निखत गमे गेसू में नहीं, जन्नत एक और है जो मर्द के पहलू में नहीं, उसकी आज़ाद रविश पर भी मचलना है तुझे, उठ मेरी जान मेरे साथ ही चलना है तुझे। एक और हिस्सा मुझे जो बहुत पसंद है वो सुनाती हूँ। कद्र अब तक तेरी तारीख ने जानी ही नहीं, तुझ में शोले भी हैं बस अश पिशानी ही नहीं, तू हकीकत भी है दिलचस्प कहानी ही नहीं, तेरी हस्ती भी है एक चीज जवानी ही नहीं, अपनी तारीख का उन्वान बदलना है तुझे, उठ मेरी जान मेरे साथ ही चलना है तुझे। क्या बात है, जो एक ऑब्जेक्टिफिकेशन औरत का, जो एक ऑब्जेक्टिफिकेशन शायरों ने करसे से किया है, सोसाइटी ने किया है, पेट्रियार्की ने किया है, मुझे लगता है ये उसके खिलाफ एक बहुत शुरू की आवाज़ है। बट मैंने आपको कहानी में बीच में रोक दिया था। अच्छा, लेट्स प्लीज़ कंटिन्यू विद द शौकत एंड कैफी लव स्टोरी। अच्छा, तो हुआ ये कि जब मम्मी ने ये सुना तो उन्होंने अपने दिल में ही सोच लिया कि ये ऐसा औरत के बारे में इस तरह सोचने वाला शख्स मेरा शौहर हो सकता है और मैं तो इन्हीं से शादी करूंगी। और बहुत इत्मीनान था उनको कि वो खुद बहुत अच्छी शक्ल की हैं तो ये तो इसमें कोई गड़बड़ होगी नहीं। तो जब मुशायरा ख़त्म हुआ तो लड़कियों का हुजूम जो है वो कैफी आज़मी, सरदार जाफरी, मजरू सुल्तानपुरी की तरफ एकदम इकट्ठा हो गई, मक्खियों की तरह लड़कियाँ जमा हो गईं। तो मम्मी ने एक तायराना नज़र कैफी पर डाली और फिर सरदार जाफरी की तरफ मुड़ गईं और पहले सरदार जाफरी से ऑटोग्राफ ले लिया। फिर जब भीड़ भाड़ कम हुई तो उन्होंने एक अदा से काफ़ी खुद एतमादी के साथ अपना ऑटोग्राफ बुक कैफ़ी को दिया। कैफ़ी ने कनखियों से उनको सरदार जाफरी की तरफ जाते पहले देख लिया था तो एक बहुत ही बुरा शेर उनकी ऑटोग्राफ बुक में लिख दिया। वो शेर कुछ ऐसा था, वही अब्रे झाला चमक नुमा वही खाके बुलबुले सुर्ख रू, जरा राज बन के महन में आओ, दिले घंटा टुन तो बिजली कड़के धुन तो पवन झपट के लगन में आओ। तो मम्मी जो है जल के कोयला हो गई क्योंकि उन्होंने खास तौर से उनकी जो सहेली थी जकिया उसके लिए बहुत अच्छा शेर लिखा था। उस जमाने में जो फैन है उसकी क्या औकात है वो इस बात से तय होती थी कि कितना अच्छा शेर शायर लिखते हैं उनकी ऑटोग्राफ बुक में। तो जब भीड़ कम हुई तो मम्मी बहुत नाराज़गी से उनके पास गई और कहने लगी, आपने इतना बुरा ऑटोग्राफ क्यों लिखा, इतना बुरा शेर क्यों लिखा मेरी ऑटोग्राफ बुक में। तो कैफी शरारत से मुस्कुराए और कहा, आपने पहले सरदार जाफरी से ऑटोग्राफ क्यों लिया, टिंग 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 जैसे हिंदी फिल्में होती हैं, और फिर उनका इश्क वहाँ से शुरू हुआ। तो बहुत ही दिलचस्प वाक्य है, ज़ाहिर है। और फिर वो जाती हैं बॉम्बे, एक कम्यून में रहती हैं, एक ऐसे बॉम्बे में 40s में जो एक हाई नून है प्रोग्रेसिव मूवमेंट का। नहीं, मगर उससे पहले लेट मी इंटरप्ट यू बिकॉज ये उस उन्होंने उनके अब्बा ने कितना बड़ा रोल जी, लेट्स टॉक अबाउट दैट, लेट्स टॉक अबाउट। तो हुआ ये कि उस वक्त मम्मी की एक्चुअली मंगनी किसी और शख्स से हुई थी, लेकिन उन्होंने अपनी वो मंगनी तोड़ दी और कहा कि मैं सिर्फ कैफी से शादी करूँगी और किसी से भी नहीं, क्योंकि कैफी ने उनको खून से खत लिखा जिसे पढ़ के वो बिल्कुल पागल सी हो गई और अपने अब्बा के पास गई और उन्होंने कहा मैं सिर्फ कैफी से शादी करूंगी और किसी से भी नहीं। तो उनके अब्बा ने कहा, बेटे ये शायर लोग बहुत रोमांटिक होते हैं, इनकी बातें और जो ये कहते हैं इसमें बहुत फ़र्क होता है, हो सकता है ये पेड़ के नीचे लेट के ठंडी ठंडी हवा खा रहे होंगे और बकरी के खून से ये खत लिख रहे होंगे और तुमसे कह रहे हैं कि ये उनका खून है। खैर, मैं तुमको अपने साथ बम्बई ले जाऊँगा। और सोचिए उस ज़माने में, मैं 1947 की बात कर रही हूँ, उनके अब्बा बगैर अपनी बीवी और बेटों को बताए लेकर जाते हैं शौकत को बम्बई शहर। वहाँ वो कम्यून में उनकी ज़िंदगी कैसी है वो दिखाते हैं और देखती हैं मम्मी के क्या कितना मुख्तलिफ है वो, और फिर कहते हैं कि अब तुम मुझे बताओ कि क्या तुम सचमुच कैफी से शादी करना चाहती हो या वापस जाना चाहती हो। और वो कहती नहीं, मैं उन्हीं से शादी करूंगी। तो बगैर अपनी बीवी और बेटों को बताए वहीं शादी करके और फिर चले जाती हैं। कितनी गैर मामूली बात है फॉर अ फादर टू डू दैट फॉर हिज डॉटर, इवन टुडे इट्स रिमार्केबल बाय एनी स्फीयर। कंप्लीटली, इट्स एन इन्फॉर्म्ड डिसीजन दैट शी मेक्स एंड शी स्टेज बाय दैट डिसीजन।
So I'll come back to the Bombay of the 40s, which is this remarkable place full of bright young talent from different parts of the country. मतलब मुल्क के हर हिस्से से, हैदराबाद से, लखनऊ से, छोटे मोटे गांव देहात से, जिसके पास भी एक हुनर है, एक स्किल है, वो बॉम्बे आता है. कैफी भी उनमें से एक हैं, लेकिन पूरा एक मूवमेंट है जिसे हम कहते हैं प्रोग्रेसिव राइटर्स मूवमेंट, तरक्की पसंद अंजुमन, तरक्की पसंद तहरीक. कैफी उस मूवमेंट का एक बहुत एक्टिव हिस्सा हैं. और उस वक्त का बॉम्बे एक, उसमें समझिए कि तीन कंसेंट्रिक सर्कल्स हैं, जिसमें बॉम्बे फिल्म इंडस्ट्री है, जिसमें इप्टा है जो 42-43 से बन चुका है, जब भूखा है बंगाल एक रैलिंग क्राई की तरह इस्तेमाल होता है, और ऑल इंडिया पीपल्स थिएटर एसोसिएशन इज फॉर्म्ड, इप्टा एज वी नो इट. एंड द थर्ड सर्कल इज द प्रोग्रेसिव राइटर्स एसोसिएशन. टेल अस अ लिटिल शबाना, your mother is actively involved in IPTA. Share some memories of the Bombay of the 40s. You have memories of the best poets of that time walking in and out of your house. You have memories of theater people, Prithvi Raj Kapoor, of the film industry. Talk a little about these three circles that in a sense meet and converge in your home. Yeah, this was but in 1959, the commune broke up and we had to all move to different homes, and we came to a very small cottage in Janki Kutir. We didn't even have an attached bathroom over there, really tiny little cottage. But we had, like you said, people like Josh Malihabadi, Firak Gorakhpuri, Faiz Ahmed Faiz, Begum Akhtar as house guests, yeah, in our place. And what used to happen is in the evenings, I used to be very fascinated by this wonderful language. I couldn't understand all of it, but everything seemed so mystical and so beautiful. So I used to hide from behind the curtain. And my father used to say, you don't have to hide behind the curtain. You come and sit with us. And he'd make me sit next to him, but say that, see, you can come and sit here for as long as you want, provided you take the responsibility that tomorrow morning you will get up and go to school. You will not say that I had a late night. So he always included the children in such a way that we felt we were given our opportunity to make our own decisions. That, I think, had a very, very strong influence in us. Also, in retrospect, not then. Because it was commonplace that, you know, food in a house was a very big thing always. Food has to be served and it has to be plenty of food on the table, etc. And your mother was a great cook. And mother, great cook. So she had only one gold kakara. And every time Baba and I would see that gold kakara is missing, we would know that some guest is coming to stay, because then she would pawn that kakara and this fabulous meal would be presented on the table. But all this done without the Hindi film, main apne zevar tumhare liye kar dungi, none of that. It was just true partnership, really. Yeah, so much grace. Wonderful. Let's talk a little about his film lyrics. Kaifi sahab ne khud ek dafa kahin likha hai ya kaha hai ke filmon ke liye gaane likhna kuch is tarah se hai ki jaise pehle qabar khodna aur phir uske liye murda dhoondna. Yani you dig a grave and then you find a corpse that fits in, and sometimes the corpse head comes out and sometimes the legs come out, so it doesn't always fit. And I think he said this because there is already a context, ek situation hai, us situation pe likhna hai, aur ek dhun aksar bani hui hai. Aur shayad ye practice Javed sahab ab tak chalti hai ki ek dhun hoti hai jis pe aapko shabd words likhne hain. In constraints ke bawajood, here is a man who has written the most memorable, the most evocative, the most beautiful poetry that blurs the distinction between writing for cinema and writing poetry, you know, a distinction which is a fairly artificial distinction. Shabana, tell us share a little of the process. Kis tarah se likhte the, koi designated space thi, kab likhte the, kaise likhte the? Likhte to wo hamesha apne table par the, aur fountain pen se likhte the, Montblanc se likhte the, blue black ink se likhte the, aur unki ek dharidar chhota sa pad hota tha, us par likhte the. Lekin ye zarur hota tha ki jab unko koi gana likhna hai ya koi deadline unko meet karni hai,
तो उसी दिन उनको दुनिया के बहुत सारे खत जिनका जवाब उन्होंने नहीं लिखा है वो पहले लिखना शुरू कर देते थे, फिर अपना जो है डेस्क साफ करने लगते थे, फिर दुनिया भर की चीज़ें करते थे क्योंकि वो डेडलाइन जैसे नज़दीक नज़दीक आ रही थी. तो द क्रिएटिव प्रोसेस वुड कैरी ऑन वाइल ही वॉज डूइंग ऑल दीज थिंग्स एंड देन लिटरली एट द लास्ट मिनट ही वुड बी एबल टू राइट द सॉन्ग्स एंड द सॉन्ग्स वर लाइक वक्त ने किया क्या हंसी से तम हम रहे ना हम तुम रहे ना तुम. सो द क्वालिटी ऑफ द लिरिक्स एट द टाइम एंड आई डोंट थिंक दैट इट वॉज जस्ट कैफी हु डिड दैट. इफ यू लुक एट द होल लॉट ऑफ देम वेदर इट वॉज मजरू वेदर इट वॉज शायर वेदर इट वॉज जानिसार अख्तर you know it was a package. They were progressive writers and then they were members of the communist party, then they came into the film industry to write lyrics and they did not look down upon lyrics. They didn't think that this was a poorer thing to do, that they were doing it, they were selling their souls to write money. What they were writing is poetry. Absolutely. And you do total justice to it in this book because you choose songs and you refuse to make that distinction and then you say that no, this is why I will use them here. Let's also remember that the 50s were a difficult time for Urdu. The language was shrinking, fewer and fewer people were reading it. I think it is the Hindi film industry really that kept Urdu going through a very difficult time. Poets like Kaifi, like Sahir, like Janisar Akhtar, they are writing songs jo har panwadi ki dukaan se radio transistor se baj raha hai, har nai ki dukaan se gaane baj rahe hain, and they percolate, they trickle down into the popular imagination. यानी उर्दू जिंदा रह रही है एक बहुत मुश्किल वक्त पे. और ये उर्दू मुश्किल उर्दू नहीं है, ये आम जबान है जिसमें सिंटैक्स उसका वही लगभग है जो हिंदी का है. कुछ लफ्ज ऐसे हैं जो शायद मुश्किल हैं लेकिन हिंदी फिल्म सॉन्ग्स की वजह से वो जिंदा रह रहे हैं, वो करेंसी में रह रहे हैं. शबाना मेरे ख्याल से ये अच्छा वक्त होगा कि आप कुछ चीज़ें पढ़ के सुनाएं बिकॉज दे वुड लव टू हियर यू रिसाइट कैफी. हाँ तो आई थिंक गाने से ही शुरू करती हूँ मैं. आप लोगों की कोई पॉपुलर डिमांड्स हैं यहाँ? लोगों को कौन से गाने सबसे अच्छे लगते हैं बताइए. ये लोग बहुत यंग हैं यहाँ जो लोग हैं, लेकिन जो मुझे बहुत पसंद है मैं वही अर्थ फिल्म का एक गाना है जो जिसकी सिचुएशन भी बहुत खूबसूरत है. और फिर मुझे ऐसा लगा था कि ये गाना इतनी खूबसूरती से लिखा गया, इतनी खूबसूरती से गाया गया, इसकी धुन इतनी अच्छी है कि एज एन एक्टर आई डोंट नीड अ ग्रेटर स्टिम्यूलस देन दिस. एंड ये गाना था, कोई ये कैसे बताए कि वो तन्हा क्यों है, वो जो अपना था वही और किसी का क्यों है, यही दुनिया है तो फिर ऐसी ये दुनिया क्यों है, यही होता है तो आखिर यही होता क्यों है, एक जरा हाथ बढ़ा दो तो पकड़ लो दामन, उनके सीने में समा जाए हमारी धड़कन, इतनी कुर्बत है तो फिर फासला इतना क्यों है, दिले बर्बाद से निकला नहीं अब तक कोई, इस लुटे घर पे दिया करता है दस्तक कोई, आस जो टूट गई फिर से बंधाता क्यों है. अब ये जो है ये सबसे ज्यादा मुझे अच्छा लगता है, तुम मसर्रत का कहो या इसे गम का रिश्ता, कहते हैं प्यार का रिश्ता है जन्म का रिश्ता, है जन्म का जो ये रिश्ता तो बदलता क्यों है. अब आप देखिए कितनी सादा जबान में कितनी गहराई से उन्होंने ये लिखा है एक्टर के लिए. मतलब दैट्स द बेस्ट स्टिम्यूलस दैट यू कैन हैव. इट्स जस्ट वंडरफुल बिकॉज हाउ डू एक्टर्स, एक्टिंग इज अबाउट रिएक्टिंग एंड सो द इम्पल्स इज वॉट क्रिएट्स द मोमेंटम. सो द इम्पल्स कम्स आउट ऑफ सच अ वंडरफुल moment that has been created. I consider myself very lucky that I worked in a few films in which he wrote the songs. I think shayar koi sa bhi shayar ho aur film lyrics bhi ye kar sakte hain ki jo sawal ajal aur amar hain, jo waqt ki ya context ki qaid mein nahi hain, wo likhe bhale hi kisi context mein jaye lekin wo they rise above their time and circumstance. Yes, absolutely. And they speak to us. Kaifi ki shayari jab main aaj padhti hu aur mujhe lagta hai ki yahi wajah hai ki jo hum unki centenary celebrate kar rahe hain kyunki usme bahut si aisi cheeze hain jo apne waqt se uth ke aaj bhi humse baat kar rahi hai. Shabana sir ab bataiye ki jo centenary hai ye 2019 mein to ye kitab to ek chhota sa hissa hai, but what else do you have planned for it? Well, we've already done a lot of things. There is a play that Javed has written called Kaifi,
और मैं, विच इज़ टेकन फ्रॉम मम्मीज बुक याद की रह गुजर एंड सेवरल इंटरव्यूज ऑफ कैफी साहब एंड वेयर जावेद प्लेज कैफी एंड आई प्ले शौकत एंड इज इंटरस्पर्स्ड विद हिज पोएट्री कॉल्ड कैफी और मैं, तो उसके कुछ शोज हम कर रहे हैं. एक हमने स्पेशली क्यूरेट किया राग शायरी, फिर वो जावेद ने उसको बनाया, जिसमें शंकर महादेवन कैफी की कुछ नज़में गाते हैं, जाकिर हुसैन उनको तबले पे इंटरप्रेट करते हैं, जावेद उनको सुनाते हैं उर्दू में और मैं उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन पढ़ती हूँ. तो उसके दो कामयाब, बहुत कामयाब शोज उसके हुए हैं. फिर जो है एक पेन फेस्टिवल हो रहा है जिसमें एक पेन कैफी के नाम पर निकल पेन के पीछे की कहानी सुनाइए, व्हाई पेन. देखिए कैफी साहब जो हैं उनको मटेरियल चीज़ों से बिल्कुल कोई भी दिलचस्पी नहीं थी. ही हैड नो वैल्यू फॉर मनी. द ओनली टू थिंग्स दैट ही वैल्यूड, वन वाज हिज कम्युनिस्ट पार्टी कार्ड एंड द अदर वाज हिज मो ब्लैंक पेन. ही रिमेन्ड अ मेंबर ऑफ द पार्टी राइट अप टिल द वेरी नॉट अ लैप्स्ड मेंबर राइट अप टिल द वेरी एंड. एंड ही हैड 18 मो ब्लैंक pens and I used to say, you call yourself a communist and you have 18. So he said, I've not bought any of them, they've all been gifted to me. And he would take them up and lovingly take them out and then look at them with lots of pyar and also send them. I didn't even know there was a fountain pen hospital in New York. Did you know that? Where he used to send them. And any time I came back from abroad, he used to say, mera pen. And I said, itne pen ka aap karoge kya? It's the same pen, but he always wanted it. And then once a friend of mine gifted me a pen, he took away that pen and then wrote a very nice letter to my friend in verse explaining why that pen is much safer with him than me. Yeah. Of course, the friend was very happy to give up the pen for that. So he used his kalam in very clever ways. So you were telling us about the pen. So there's a pen festival in which 100 special edition pens on Kaffi are being released. And then after that, there are lots of seminars and mushairas and the whole year, we've got about 28 celebrations going on. Lovely. I think it's important, you know, Rakhshanda, because obviously for me, it has a special resonance because it's my father. But I think the time has come now to reclaim the work that these progressives were doing, the kind of work that was being valued. They were tuned to the beat of a different drummer. Yeah. They believed art should be used as an instrument for social change. They were committed to the very idea. And I think in today's day, it is very, very, very important. I'm not saying that people don't have the right to make choices. Yeah. An artist can decide that I want to use art only for entertainment's sake, which is perfectly valid. But I think what as artists we need to do is to create the space for contesting voices. So there are some people who believe art should be used as an instrument for social change. There are some who believe art is for art's sake. There are some who believe art is for entertainment's sake. And then the audience has a choice. What is happening in our society that disturbs me is that the market is determining everything. क्या बिकेगा, किस चीज की वैल्यू है, सिर्फ उसी पे तय किया जा रहा है कि क्या मिलने वाला. आई थिंक दैट्स रॉबिंग द पीपल ऑफ अ चॉइस कि मैं शेक्सपियर भी पढ़ना चाहती हूँ और मैं जो हूँ नर्सरी राइम्स भी पढ़ना चाहती हूँ. ये तो हमारा फर्ज है ना कि हमको ये करना चाहिए. सो दैट्स व्हाई आई फील व्हेन यू सेलिब्रेट कैफी, यू ऑल्सो सेलिब्रेट द ईथॉस ऑफ द टाइम्स इन विच पीपल लाइक हिम लिव्ड. I couldn't agree more with you. Also, in a purely literary sense, Kaffi is important for us today because I think as writers, as people, we are becoming inward. Hamara dukh, hamara gham, hamara sense of angst, hamara alienation. Hame lagta hai sirf yehi legitimate expressions hain literature ke liye. Kaffi kehte hain aap apne dukh ka zarur zikr kijiye, but kahin common cause dhoondiye. अपने दुख को एक और बड़े दुख के साथ जोड़ लीजिए और फिर देखिए कि आप क्या कर सकते हैं उस दुख के साथ. सो पीपल लाइक कैफी, ऑल ऑफ द प्रोग्रेसिव्स, एंड दैट इज़ व्हाई वी नीड टू गो बैक इनटू आवर हिस्ट्री, वी नीड टू गो बैक इनटू आवर लिटररी हिस्ट्रीज, इनटू आवर लिटररी पास्ट. एंड आई एम नॉट आस्किंग यू टू गो बैक टू अ वेरी डिस्टेंट पास्ट, आई एम जस्ट सेइंग गो बैक टू द 50s, अ डिफिकल्ट टाइम ऑफ नेशन बिल्डिंग. नेहरू इज टेलिंग द राइटर्स, नेहरू इज टेलिंग द नेशन, let the temples of modern India
be your universities, your schools, your colleges, your dams, your factories. And the writers are responding to this call. Yani sirf ek, do ya teen mudde nahi, bahut sare mudde dhoondiye. Let literature hold up a mirror to society. Zindagi mein chota bada dukh, jhol, unevenness, exploitation, ye sari cheeze literature ke liye subject ban sakte hain, fodder ban sakte hain. Kehne ko to bahut si baatein hain Shabana, lekin kyunki हमारे पास अब वक्त खत्म होता जा रहा है तो मैं प्यार का जश्न सुना देती हूं आप एक अपनी पसंद तो वही देखिए अब वो है महबूबा से कह रहा है ये बात लेकिन सिर्फ अपने प्यार की बात नहीं कह रहा है वो ये कह रहा है कि इसको दुनिया को भी इसमें शामिल करना पड़ेगा सिर्फ हमारे प्यार की ये बात नहीं ये रिकरिंग लीट मोटिव है जो आपको कैफे में नजर आएगी प्यार का जश्न नई तरह मनाना होगा प्यार का जश्न नई तरह मनाना होगा गम किसी दिल में सही गम को मिटाना होगा रूह चेहरों पे धुआं देख के शर्माती है झेपी झेपी से मेरे लब पे हंसी आती है तेरे मिलने की खुशी दर्द बनी जाती है हमको हंसना है तो औरों को हंसाना होगा प्यार का जश्न नई तरह मनाना होगा सोई सोई आंखों में चलकते हुए जाम खोई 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 हुई नजरों में मोहब्बत का पयाम लब शीरें पे मेरे तिश्ना लबी का इनाम जाने इनाम मिलेगा या चुराना होगा मेरी गर्दन में तेरी संदली बाहों का ये हार अभी आंसू थे नाखों में अभी इतना खुमार मैं न कहता था मेरे घर में भी आएगी बहार शर्त इतनी थी कि पहले तुझे आना होगा प्यार का जश्न नई तरह मनाना होगा गम किसी दिल में सही गम को मिटाना होगा क्या बात ट्रांसलेशन के लिए कहा जाता है कि जैसे कारपेट को टर्न कीजिए तो उस तरफ का जो उल्टी तरफ का यानी गलत तरफ का जो डिज़ाइन है पैटर्न है वो दिखाई तो देता है लेकिन उसमें वो शार्पनेस वो कलर वो क्लैरिटी नहीं है तो मैं इस वक्त ये नज़म का तर्जुमा तो पढ़ने की हिम्मत नहीं करूँगी लेकिन शबाना आपसे एक रिक्वेस्ट है एक मेरी पसंदीदा नज़म है एक लम्हा अगर आप वो पढ़ के सुना दें तो शायद मैं हिम्मत करूँ उसका तर्जुमा अच्छा बहुत मॉडेस्ट हो रही हैं देखिए मेरे दिल में ट्रांसलेटर की बहुत इज्जत है क्योंकि अगर ट्रांसलेटर नहीं होते अगर वो हिम्मत नहीं करते अगर वो शायर का कलाम लोगों तक नहीं पहुँचाते तो वो सिर्फ इतने छोटे से दायरे में रुक जाता है तो जो काम आप लोग कर रहे हैं वो बहुत बड़ा है लेकिन एक नज़्म है अब्बा ने मम्मी के लिए ही लिखी थी वो मैं सुनाती हूँ ये मैंने रोज़ मैं देखती थी कि सुबह में मम्मी और अब्बा बैठते थे और चाय की प्याली पर इन लोगों का दिन शुरू वहाँ से होता था जिंदगी नाम है कुछ लम्हों का और उनमें भी वही एक लम्हा जिसमें दो बोलती आँखें चाय की प्याली से जब उठें तो दिल में डूबें डूब के दिल में कहें आज तुम कुछ न कहो आज मैं कुछ न कहूँ बस यूं ही बैठे रहें हाथ में हाथ लिए गम की सौगात लिए गर्मीय जज्बात लिए कौन जाने कि इसी लम्हे में दूर पर्वत पे कहीं बर्फ पिघलने ही लगे अब सुनिए जब कारपेट को टर्न करते हैं तो दूसरी तरफ पैटर्न कैसा लगता है अ मोमेंट लाइफ इज नथिंग बट अ फ्यू मोमेंट्स एंड अमंग दोज दैट वन मोमेंट व्हेन टू इलोक्वेंट आईज राइज फ्रॉम द कप ऑफ टी एंड ड्राउन इन माय हार्ट एंड डूइंग सो दे से डोंट से एनीथिंग टुडे एंड आई वोंट आइदर Let's just sit here like this, holding each other's hand, cradling the gift of sadness, nurturing the heat of passions. Who knows, in this very moment, in some faraway mountain, the ice might just begin to thaw. Wonderful. But let me tell you that my brother says, you know, my mother's a very talkative woman, and I'm a very talkative woman, and my sister-in-law is very talkative. तो बाबा का ये कहना है
अब्बा की ये ख्वाहिश कि आज तुम कुछ ना कहो, ये उनकी जिंदगी में उनको मिली नहीं है, पूरी नहीं हो सकी, इसलिए उनको नज्म लिखनी पड़ी पड़ी उन्हें नसाई। शबाना, आपने शायरी करने का कभी नहीं सोचा, आपने एक्टिंग क्यों चुनी, और जब आपने अपने वालिद को बताया कि आप एक्टर बनना चाहती हैं, उनका क्या रिया? उन्होंने बहुत खूबसूरत बात, देखिए मैं एक्टिंग तो 3 साल की उम्र से कर रही थी, स्कूल में भी करती थी, कॉलेज में भी करती थी, लेकिन जब मैं कॉलेज में थी तब जाके मैंने जया भादुरी की कुछ फिल्में देखी, डिप्लोमा फिल्म्स जो कि फिल्म इंस्टीट्यूट में थी, और वो मुझे बहुत अच्छी लगी और जया का काम बहुत अच्छा लगा, और मुझे लगा कि इस तरह का काम मैंने देखा नहीं है हिंदी फिल्मों में, तो मैं फिल्म में कोशिश करती हूँ। नहीं, एक्चुअली तो मैंने फिल्म का सोचा भी नहीं था, मैंने सोचा था थिएटर करूंगी, लेकिन माई मदर एक्टिंग ऑल द टाइम, एंड आई यूज्ड टू सी हाउ सीरियसली शी वुड गेट इनटू द पार्ट, शी वुड don the clothes of the character, take her walk. All did your father help her with her lines? He helped her a lot with the lines, and I'll tell you an incident. ये मम्मी को ये आदत थी कि जब वो अपने dialogues learn करती थी तो वो जोर जोर से उनको दोहराती थी। तो एक मरतब वो किचन में थी और कुछ खाना पका रही थी और सडनली अपने डायलॉग बोलने लगे, उठो गिरो वो बम के बोले, तो जो हमारा बावर्ची था वो भागता हुआ गया और उसने कहा कि मैम सब पागल हो गई हैं, और वहां से भाग गया। तो मैं भागते हुए मम्मी अब्बा के पास गई रोते हुए, और मैंने कहा कि देखो बावर्ची कह रहा है मम्मी पागल हो गई है और वो इस तरह की बातें कर रही है, और मैं रो रही थी। तो आप सोचिए वो काम कर रहे थे, ही पुट हिज पेन डाउन एंड ही सेड कम ऑन लेट्स गो फॉर अ वॉक, एंड ही टुक मी, आई वाज ओनली 9 years old, ही टुक मी फॉर अ वॉक ऑन द बीच, एंड उन्होंने मुझे बताया कि बेटे ये मम्मी को एक प्ले में काम करना है, एक कॉम्पिटिशन है उनका 15 दिन के अंदर आने वाला है, और उनके पास बहुत कम वक्त है, तो तुमको तो इस बात की खुशी होनी चाहिए कि वो अपने काम को इतना सीरियसली लेती हैं, तो तुमको उनकी मदद करनी चाहिए, तुमको शर्मिंदा नहीं होना चाहिए। तो आई फेल्ट वेरी कम्फर्टेड, और फिर 15 दिन के बाद जब मम्मी को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला तो मुझे पूरा यकीन था कि वो मेरे सपोर्ट की वजह से उनको मिला है। तो इस तरह का सपोर्ट उनको हमेशा देते थे। अब जब मैंने अब्बा से ये कहा कि मैं एक्टिंग करना चाहती हूँ, कि आप मुझे सपोर्ट करेंगे, तो उन्होंने जो बात कही थी वो इतनी लाजवाब है। उन्होंने कहा बेटे अगर आप मोची बनना चाहो तो मैं आपको उसमें भी सपोर्ट करूँगा, शर्त ये है कि आप दुनिया में सबसे बेहतरीन मोची बनने की कोशिश करेंगे। कोई काम छोटा या बड़ा नहीं होता, उसको आप कितने पैशन से करते हैं उस पे बिलीव। सो व्हाट अ स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, इट वाज एब्सोल्युटली इनक्रेडिबल। आज जो हमने बातें की हैं, जो ये गुफ्तगू रही है, ये सिर्फ शायरी के बारे में या किसी एक शायर की ज़िंदगी के बारे में नहीं है। मुझे लगता है जो चीज़ें निकल के आई हैं, इट्स अबाउट अ लाइफ दैट इज़ एस्पिरेशनल, इट्स अबाउट पेरेंटिंग, इट्स अबाउट पीपल इन अ मैरिज, अ हस्बैंड एंड अ वाइफ, सो मेनी थिंग्स हैव कम आउट। शबाना इन अनदर कन्वर्सेशन वंस मेंशन टू मी दैट व्हेन हर मदर वाज अवे टूरिंग विद इप्टा, एंड इप्टा डिड अ लॉट ऑफ टूरिंग प्लेस, हर फादर वुड बी देयर, अ हैंड्स ऑन पेरेंट, टाइंग हर चोटीज, गेटिंग हर रेडी फॉर स्कूल। Isn't that right, Shabana? Yes. You know, I do want to mention one thing, that you know, the relationship between my parents was one of equality, but you know, in a relationship, equality cannot be constant. Yeah. Sometimes one partner has the bhar, sometimes it's the other. I think aajkal ke jo young bachche hain, unko ye baat samajhna bahut zaruri hai. Zahir hai ki hum log equality ki baat karte hain, magar equality hamare jo young bachche hain wo almost ek legislation ki tarah samajhte hain, ki acha maine tumhara kurta agar istri kiya to tum meri shalwar istri karo, tabhi equality hoti hai. मैं आपको माँ बाप का उदाहरण इसलिए देना चाहती हूँ कि देखिए उनके इतना अच्छा रिश्ता था, लेकिन एक वक्त आया था जब कैफी साहब को कारबंकल हुआ था, जो कि बहुत ही एक दर्दनाक एक फोड़ा हो जाता है, और उनको हॉस्पिटल में रहना था, और मम्मी बहुत थक गई थी उनकी देखभाल करते हुए, और मैं जा रही थी शूटिंग पर, तो मम्मी ने ये तय किया कि वो मेरे साथ शूटिंग पर जाएंगी, और अब्बा के माथे पे शिकन भी नहीं आई, और उन्होंने समझा इस बात को कि उनकी बीवी के लिए ज़रूरी है। एक बार मम्मी को उनका बाईपास हो रहा था और अब्बा शाम तक उनके साथ थे, लेकिन फिर जिस दिन उनका ऑपरेशन हो रहा था वो उस दिन साथ नहीं थे, क्योंकि उनका एक कमिटमेंट था, पटना में उनको जाना था,
और वो अपने कमिटमेंट को ब्रेक नहीं करना चाहते थे और मम्मी के माथे पे शिकन भी नहीं आई. तो इस तरह का रिश्ता और इस तरह के एक दूसरे के साथ आप जब एडजस्ट करते हैं तभी जाके शादी इतनी मजबूत होती है. तो मेरी जो यंग लड़कियां हैं उनसे सिर्फ यही एक रियली इट इज़ अ प्लेज दैट वी मस्ट अंडरस्टैंड व्हाट इक्वालिटी मीन्स एंड नॉट एक्सपेक्ट लेजिस्लेशन. इट इज़ समथिंग दैट हैज़ टू बी वर्कड आउट बिकॉज देयर इज नथिंग मोर नर्चरिंग एंड मोर ब्यूटिफुल दैन अ मैन वुमन रिलेशनशिप. I can't say about you, but I have personally enjoyed this conversation very, very much. And there's much to take away in terms of gender justice, in terms of space. The notion of space that we as human beings in a marriage, outside a marriage, need, and which we want people close to us, our loved ones, to respect. Now, the clock is telling me that I'm running out of time. We have just under 15 minutes. We can take many questions if you keep your questions really short, really sharp, and to the point. Where are the mics? Yeah, the mics just are there. Just pass them around. There's a young man here, right here where you stand. There's one young girl over here. Aur sawal ko chhota rakhiyega taki wo jawab theek se de sake. A very good afternoon, ma'am. Good afternoon. It's a pleasure to hear you here. So I just want to ask, what is your message to the young generation? How can we, how can they learn to write? Today the language is changing. And at that time the language was so to the point. How can we develop this skill to write? To write the correct thing. I think Rakhshanda, you should answer that question. पहले तो पढ़िए, सबसे पहले पढ़िए. अगर पढ़ेंगे वो एक building block है लिखने के लिए. तो लिखना तो दूर की बात है. छोटे बच्चे से आप ये नहीं expect करते कि वो भागे. पहले उसको हम चलना सिखाते हैं. तो जितना आप पढ़ेंगे कहीं ना कहीं उसका एक निचोड़ आपकी राइटिंग में. Input. You have to read a lot for the output to be good. You have to read everything, good, bad, indifferent. Just read. The trouble is very few people are reading. You need to pick up whatever you can and read. That will be the one major point. Yes, young girl. Yeah. Good afternoon, ma'am. My question is ki Kaifi Azmi ki poems mein game dora aur thoda sa mic mein boliye please beta. हाँ, मेरा सवाल है कि कैफी साहब की कविताओं में गमे दौरा और गमे जाना वो कैसे मतलब एक तरह जुड़ जाता था. सिर्फ कैफी साहब की शायरी में ये नहीं है. ये जो आप प्रोग्रेसिव राइटर्स को देखते हैं, चाहे आप ये देखते हैं फैज़ की शायरी में, आप देखते हैं साहिर की शायरी में, कैफी की शायरी में, तो गमे दौरा और गमे जाना को अलग तरह से उन्होंने नहीं देखा. दे आर पार्ट ऑफ दैट सेम circle, and that's why it becomes so important, because they do not rest at the personal, they make the personal universal. So every personal problem becomes a universal problem and becomes the problem of mankind, and that's why it gains so much. So he combined his revolutionary poetry and his romantic poetry together. In fact, they make the personal political. छोटी छोटी जाती चीजों को एक बड़ी चीज से जोड़ना. Somebody'll have to run around with the mic to save time. Good afternoon, ma'am. मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ और मैंने आपके लिए एक छोटा सा स्केच बनाया है, मैं आपको देना चाहती हूँ. बाद में. She'll take it. Go at the back, please. Good afternoon, ma'am. मैम, मुझे ये पूछना था, आपने बात की कि मार्केट जो है वो रेवोल्यूशनरी आइडियाज़ को ख़त्म कर रहा है और समाज के पास ऑप्शन नहीं होते हैं. तो मैम, आपको नहीं लगता कि समाज खुद ही अपने ऑप्शन ख़त्म कर रहा है? जैसे कोई रेवोल्यूशनरी आइडिया आता है, समाज खुद उसे दबाने की कोशिश करता है. जैसे हम देखें कि गौरी लंकेश का जो मर्डर हुआ था, उसमें समाज कभी भी कोई रेवोल्यूशनरी आइडिया करता है, कुछ हट के अलग करना चाहता है, तो समाज खुद वो आइडिया दबा देता है और खुद उसको प्रोपोगेट होने नहीं देता है. तो ये आपका सवाल बहुत अच्छा और मुझे बहुत खुशी है कि आपने इसको उठाया, क्योंकि मैं बिल्कुल मानती हूँ. What did Gandhi say? Be the change that you want to see in the world. तो ये तो बहुत आसान है कि हम कह दें नहीं, नहीं प्रॉब्लम इतना बड़ा है, हम क्या कर सकते हैं. कतरा कतरा करके अगर हर एक इंसान ये सोचे, जैसे कि आप सोचते हैं, आपके साथियाँ सोचें, तो यकीनन वो बदलाव आएगा. कैफी साहब का एक शेर था, कोई तो सूझ चुकाए
कोई तो जिम्मा ले, कोई तो सूद चुकाए, कोई तो जिम्मा ले उस इनकलाब का जो आज तक उधार सा है। तो हम सब लोगों को वो उधार चुकाना है। थैंक यू जी। मैम, आई वांट टू आस्क यू अबाउट द स्टीरियोटाइपिंग ऑफ रोल्स ऑफ मैन एंड वुमन। So, I mean, how did it work in your father's family and again in your own family? See, in my family and in Rakshanda's family and the people that we grew up with, there was no stereotyping of roles. Like I said, it was absolutely possible that when my mother was touring, my father used to comb my hair. And he used to take us to the school. Isme koi aisa, please aap baith jaiye. Lekin dekhiye, hamare jo education system hai, usme मैं इन दिनों में कुछ ऐसे टेक्स्ट बुक्स जो थर्ड स्टैंडर्ड की टेक्स्ट बुक्स हैं उनको देख रही थी, तो उसमें दो सवाल हमेशा देखती थी। माँ कहाँ है? जवाब होता था माँ किचन में है। पिता कहाँ है? पिता दफ्तर में है। तो मैंने पार्लियामेंट में भी ये बोला था कि ऐसा क्यों नहीं हो सकता है कि माँ कहाँ है का जवाब हो माँ दफ्तर में है और पिता कहाँ है? पिता बावर्ची खाने में है। या ये क्यों नहीं हो सकता कि पिता और माँ दोनों बावर्ची खाने में है और पिता और माँ दोनों ऑफिस में हैं? आप क्यों ये तय पाते हैं 3 साल के बच्चे के लिए कि इस तरह की जेंडर रोल प्लेइंग होती? इसके खिलाफ एजुकेशन को बहुत काम करना जरूरी है। और हम सब लोग जिस तरह परवरिश करते हैं अपने बेटियों की, तो उससे ज्यादा अपने बेटों की कैसी परवरिश करते हैं, उनको कैसे सिखाते हैं कि वो वैल्यू करें अपनी बहनों को और ये नहीं समझे दैट दे आर टू द मैनर born, because in our society it's such a patriarchal society that a boy is privileged for sheer dint of being born male, and that cycle has to break, and has to break from the mother teaching the son that no, this is an equal relationship. Thank you. Good afternoon, ma'am. Ma'am, we have all of us, we have seen that how your father, it's an idol for you. So, ma'am, main ye puchna chahta hu ki matlab Javed Akhtar sir aur aap, how you are for your children? Have you ever observed as a person? See, we have been friends to our children, and we have tried to be as non-interfering as it is possible. We respect our children very greatly. They both are wonderful and they're doing very well. So when they come to us for advice, we give it. Otherwise, they make their own decisions. But we respect them and we respect their privacy, and we feel ke har cheez mein nahi interfere karna chahiye, because they are adults in their own rights as well. So we practice what we learned from our parents. I would like to give you a short pretext of this question and I'll move on to the question. My apologies if it becomes too lengthy. Make it really short. We've got exactly 6 minutes and 46 seconds. I'll take 15 seconds if that's okay. So, I had heard you and Javed Saab in 2012. Kaifiyat mein aapka Shri Fort mein play recitation hua tha. At that point in time, my relationship was moving from that of a lover's to that of a friendship. And kahin na kahin wo Shyam hamari shaadi ka zariya bhi bani. As two relationships unfolded in front of us, both yours and Javed Sahab's, as well as your father and your mother's, how do you keep this relationship seamless and effortless? And is that a process? And going. And also that? Going. We hardly ever meet. That's the secret of the success. No, actually, that's a joke. But Javed is fond of saying that Shabana aur meri dosti itni gehri hai कि शादी भी उस दोस्ती का कुछ नहीं बिगाड़ सकी। सो वी आर फर्स्ट फ्रेंड्स बिफोर वी आर हस्बैंड एंड वाइफ, एंड आई थिंक इफ वी कैन डू दैट विद आवर पार्टनर्स एंड रिस्पेक्ट दैट द पार्टनर हैज एन आइडेंटिटी ऑफ हर ओन एंड अ लाइफ ऑफ हर ओन, यू नो, आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट दैट द रिलेशनशिप डजंट बिकम द बी ऑल ऑफ योर एग्जिस्टेंस। यू हैव टू बी इंडिविजुअल्स इन योर ओन लाइफ एंड देन लेट द रिलेशनशिप फ्लरिश। I loved your movie.
we honeymoon travels, and I wanted to ask you that how have you been inspired by your parents and Javed sir to be so dedicated to all of your films and work very well hard? All of us are like that. The family is like that. I grew up in an atmosphere where work was worship, and people in the family created space for it. So it's something that I grew up with and I respect very greatly. Thank you. Yeah? जी शवाना जी एक गुजारिश है मेरी सवाल नहीं है जी कल मैं कह नहीं पाया था कि आप ये कैफी साहब का 100वां साल है तो जावेद साहब से कहिएगा कि आज के माहौल पे लिखें कि जिन्हें नाज है हिंद पर वो कहाँ है लेकिन वो लिख इस रहे हैं इस तरह का कुछ लिखें वो तो लिख रहे हैं बहुत सारा लिख रहे हैं आज के माहौल पे आज ही के माहौल पे उनकी कई नई नज़में हैं पढ़िएगा आप नाम आप सुनिए जी Really short Good one afternoon. Now, we just have, sure. yeah. I wanted to ask you, ma'am, two questions. Actually, my parents met in Aligarh during the IFTA times, and they were very inspired to marry in court while they were both working. They took half an hour off, went to the court, and went back to work. But I wanted to say that that was a big influence of their Aligarh IFTA type influence days, and Kefi Sahab and that whole mahal had a big impact on their marriage. So I kind of owe my existence to that. And dusra sawal ye tha ma'am ki mere walid sahab marhum Kefi Sahab ne jab waqt ne kiya kya haseen sitam gana likha tha. So I grew up hearing that un wo ek kamre mein chale gaye the Gurudat sahab se milke and he locked himself in for I don't know a day or two and then when he came out waqt ne kiya kya haseen sitam came with him like My dear, so just ask the true. Question. Huh? Is this true? Because I've grown up hearing about this incident. No, actually what happened is that ek mukhda waqt ne kiya kya hasi sitam, Kefi sahab ne likha, aur Dada Barman ne, SD Barman ne uski bohat achhi dhun banai, lekin uske liye koi situation nahi thi. To phir Guru Dutt ne kaha, lekin ye mujhe mukhda itna achha lagta hai ki aap gana likhiye, aur main uske liye koi situation banaungi. बनाऊंगा और फिर जो है कैफी साहब कमरे में बैठ के और फिर एक दिन के बाद वो निकल आए ये बात थी जी अच्छा एक चीज वो सज्जन जो वहां पूछ रहे थे कि जावेद साहब इस नए वक्त के लिए लिखें तो आप उनकी एक नज्म है नया हुक्मनामा वो पढ़िएगा वो बिल्कुल आज के वक्त की चीज है जी जी एक आखिरी सवाल दैट्स इट वी गॉट अ क्लोज हां पूछिए मैडम फर्स्ट ऑफ ऑल अदरवर्स एंड नमस्कार मेरा क्वेश्चन आपसे जो आजकल का आने वाला पॉलिटिकल एनवायरनमेंट है उसके ऊपर है तो आजकल की जनरेशन जो है उसको बाइनरी थॉट प्रोसेस की तरफ मुझे ऐसा लगता है ट्रिगर मिल रहे हैं तो व्हाट आर योर सजेशंस फॉर बीइंग प्लूरल in today's society and in a country which is as diverse as ours? I don't think we have a choice in the matter. A country like India cannot exist until and unless we embrace pluralism. Because look at it, it's a country that lives in several centuries simultaneously. And look at people, one part of India is completely different from the other part of India. The cultures are diverse, the food is diverse, the weather is diverse. For India to exist, it can only exist as a pluralistic society which has multiple identities. And I think with all our might, that's what we need to fight for. Today, being Republic Day and a constitution is probably the best constitution in the world that gives equal place to all irrespective of caste, gender and class. That's what we should salute our constitution and say uski hifazat karna hamara farz hai hamara waqt bilkul khatam ho chuka hai kaifi ko padhne ki dobara zarurat hai kaifi ko samajhne ki zarurat hai aur kaifi ne jis samaj ki taraf ishara kiya hai apni shayari se uski taraf hame usko sanjeedgi se dekhne samajhne ki zarurat hai thank you very much thank you shabana thank you rakshanda that was always wonderful. A pleasure thank you once again